घर में खुशहाली चाहते हैं तो घर के रसोई घर में कभी खत्म न होने दें। ये 4 चीजें क्या हैं? वे चीजें जानने से पहले माँ लक्ष्मी की असीम कृपा पाना चाहते हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिख के जाएं। नंबर 1, ज्योतिष शास्त्र में नमक को राहु का पदार्थ माना गया है, इसलिए रसोई घर में नमक खत्म होने से राहु की दृष्टि आपके ऊपर पड़ती है और इससे आपका जीवन मुश्किलों से भर सकता है। नंबर 2, घर के रसोई में सरसों का तेल कभी खत्म नहीं होना चाहिए, ऐसा होने से आप शनि के प्रकोप का शिकार हो सकते हैं। नंबर 3, घर में हल्दी खत्म होने के गुरुदोष से जोड़कर देखा जाता है। गुरुदोष लगाने पर घर में धन की कमी